दोस्तों, ये तो आपने सुना ही होगा कि बिल्ली अगर रास्ता काट जाए तो अशुभ माना जाता है। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों माना जाता है? तो दोस्तों, आज हम आपको इसके बारे में बताने वाले हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, प्राचीन समय में गाड़ी या बाइक नहीं होती थी। अगर किसी को कहीं जाना होता था तो बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी लेकर जाते थे। जब लोग रात में बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी लेकर कहीं जाते थे और अगर बिल्ली रास्ता काट देती थी तो बैल या घोड़ा रुक जाते थे। जैसा कि हम सभी जानते हैं, रात में बिल्ली की आंखें बहुत चमकती हैं। उसे देखकर ही बैल या घोड़ा रुक जाता था और काफी समय तक आगे नहीं बढ़ता था, जिससे लोगों को कहीं जाने में काफी देर लगती थी। तभी से ये अंधविश्वास बन गया है कि बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ होता है।